अस्सलाम वालेकुम जी, डॉक्टर दिल सरफराज हेयर। और ये बहुत पहले क्लाइंट्स में से एक है जो मेरे पास आए हैं। इसको बेसिकली मसला था सांस की बीमारी का, खांसी कर रही थी, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन थी। लेकिन जब मेरे पास आई तो उस वक्त खैर इसकी जो खांसी है वो ड्राई हो चुकी है। लेकिन अब उसकी कॉम्प्लिकेशन ये है कि बाल बहुत ज़्यादा उतर रहे हैं। मुझे लगा शायद सीजनल है या कोई स्किन के फंगल या डर्माटाइटिस का मसला होगा, लेकिन एग्जामिनेशन के बाद मैंने चेक किया, बिल्कुल क्लियर है। तो ये वीकनेस की वजह से या सेकेंडरी कॉम्प्लिकेशंस की वजह से बीमारियों के साथ ये वाले मसले हो जाते हैं। बाकी बुखार भी इसको तेज़ है, तो बुखार की दवाई दी है, एंटीबायोटिक दी है जो उसका सांस की मसले को कवर करेगा। और बाकी नाम क्या है तुम्हारा? लड़ाकी बहुत है, इसने ज़ख्मी कर दिया मुझे। तो अच्छा चलो, जाओ जाओ जाओ।